हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मिक्स एंटरटेनमेंट। I'm फरुद्दीन कोकर। यार Xiaomi की प्रोडक्ट्स का हमने पहले भी रिव्यू किया है अपने चैनल के ऊपर, तो आज एक Xiaomi की ऑडियो प्रोडक्ट का मैं रिव्यू करूंगा जो कि Xiaomi की तरफ से आने वाला साउंड बार है। वाओ, काफ़ी जो है इसका साइज़ जो है वो बड़ा है, अराउंड 3 फीट इसका पैकिंग का साइज़ है। पैकेजिंग की अगर हम बात करें तो बहुत ही अच्छे तरीके से पैक्ड हुआ है और ये मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था तो मुझे 2 से 3 दिन लगे डिलीवर होने में। तो आप जल्दी से इसको अनबॉक्स करते हैं और इसके फीचर्स चेक करते हैं। यार बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का पैक हुआ था, मेरे पसीने छूट गए हैं इसको खोलते खोलते। तो सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे आ जाता है एक यूज़र मैनुअल। इसको हम साइड पे रखते हैं, अपने मेन प्रोडक्ट की तरफ आते हैं। तो फाइनली यार हमने अनबॉक्स कर लिया है प्रोडक्ट। अब देखते हैं कि साथ में क्या क्या चीज़ें प्रोवाइड की हैं Xiaomi ने। सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास एक पावर अडॉप्टर है जो कि वाइट कलर के अंदर है, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का ये मैच कर रहा है हमारे प्रोडक्ट के साथ। साथ में हमारे पास आ जाती हैं ये वॉल माउंटिंग की किट है, ठीक है। अगर आपने इसको वॉल पे माउंट करना है तो ये इस किट के थ्रू आप माउंट कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास देखा जाए तो एक SPDIF की एक केबल है जो कि एक बड़ी अच्छी बात है। बाकी जितने भी प्रोडक्ट्स आते हैं ऑडियो के, उनके साथ SPDIF की आपको केबल नहीं मिलती। अगर आप अपने मेन प्रोडक्ट पे आते हैं तो इसकी एस्थेटिक्स चेक करें आप, बहुत ज़बरदस्त किस्म की वाइट कलर की मैच कर रहा है ये अपने सारे जितने भी एक्सेसरीज हैं उनके साथ। यहाँ पे इसके फ्रंट पे जो है इस ज़बरदस्त किस्म का ग्रे कलर का जो क्लॉथ लगा हुआ है, फाइबर कह लें आप, ये भी बड़ा ज़बरदस्त है। लेकिन ये कुछ अरसे के अंदर मुझे लगता है कि ये डस्टी हो जाएगा। प्रोडक्ट की अगर आप क्वालिटी चेक करें, प्लास्टिक क्वालिटी, तो वो भी काफ़ी सॉलिड क्वालिटी है। कंपनी क्लेम कर रही है कि ये प्रोडक्ट जो है वो 0.5 kgs का है। ऊपर अगर आप बात करें तो यहाँ पे इसके बटन्स आ जाते हैं। ये वॉल्यूम कंट्रोल बटन है, यहाँ पे लाइन इन की आपको ऑप्शन मिल जाती है, ऑक्स इन की, SPDIF की और ऑप्टिकल केबल की। बैक साइड पे यहाँ पे डिजाइन बड़ा हमें जबरदस्त किस्म का देखने को मिलता है। नीचे रबर पैडिंग दी हुई है। यहाँ पे आपकी जो केबल है जो इसको पावर सप्लाई करती है वो आप लगा सकते हैं, साथ में ऑप्टिकल केबल लगा सकते हैं, SPDIF की केबल लगा सकते, लाइन इन की केबल लगा सकते हैं और ऑक्स की केबल लगा सकते हैं। नीचे जबरदस्त किस्म का एक ऑन ऑफ करने का बटन दिया हुआ है। तो इसके ऑडियो ड्राइवर्स की ऊपर बात करते हैं। Xiaomi ने इस प्रोडक्ट के अंदर 8 डिफरेंट ऑडियो ड्राइवर्स प्रोवाइड किए हैं जिसकी मदद से इसकी ऑडियो क्वालिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो जाती है। 2 इसके अंदर ट्रिबल के लिए ट्विटर्स प्रोवाइड किए हैं, 4 इसके अंदर रेडिएटर प्रोवाइड किए हैं जो कि बेस को इन्हेंस कर देते हैं, और 2 इसके अंदर स्पीकर्स हैं जो ओवरऑल साउंड को इम्प्रूव करते हैं। तो अब इसको हम टेस्ट करते हैं, इसकी ऑडियो टेस्ट करेंगे और इसकी कनेक्टिविटी को टेस्ट करते हैं। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे MI साउंड बार जो है वो लिखा आ गया। अब इसके साथ मैं इसको पेयर करता हूँ, पेयरिंग हो रही है। यस, तो ये हमारा जो साउंड बार है वो इस टाइम पेयर्ड हो गया है। अच्छा, एक बात यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ, Xiaomi ने इसके साथ कोई रिमोट कंट्रोल नहीं दिया और कोई सब वूफर नहीं दिया। कुछ साउंड बार आपने देखे होंगे जिसके साथ सब वूफर आते हैं, तो इसके साथ कोई सब वूफर नहीं है और रिमोट कंट्रोल भी नहीं है। ये आपके मोबाइल फ़ोन या आपके टीवी के साथ पेयर हो जाता है थ्रू ब्लूटूथ, तो आप वहाँ से इजीली जो है इसकी वॉल्यूम अप एंड डाउन कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम इसका साउंड टेस्ट करने लगे हैं, तो मैं साउंड प्ले करता हूँ। This is Dolby Cinema. It's where the most advanced cinematic technology you've ever experienced begins. This is Dolby Atmos.
The number of speakers around you no longer matters, because this is the world's first object-based cinematic audio. With powerful moving audio that transcends from channels to moving around you with pinpoint accuracy. Whether the soundscape sits the mood of the scene, or captures the full extent of. तो यार सिनेमैटिक साउंड मैंने आपको टेस्ट करवाने की कोशिश की है। अब हम करने लगे हैं एलईडी वर्सेस स्पीकर का कंपैरिजन। तो YouTube पे चलते हैं और कोई नॉन कॉपीराइट म्यूज़िक जो है पहले LCD पे चलाते हैं, फिर ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट करेंगे अपने स्पीकर को और फिर देखते हैं कि स्पीकर के साथ हमें कितनी ऑडियो इन्हेंसमेंट मिलती है। ये जो भी म्यूज़िक है ये LCD पे बज रहा है। मैं वॉल्यूम ऊंची करके आपको दिखाता हूँ। LCD के ऊपर आपने सुन लिया है कि क्या साउंड आपको मिल रहा है। मैंने 100% वॉल्यूम करके आपको दिखाया है। तो अब हम अपने साउंड बार को कनेक्ट करते हैं और यहीं से दोबारा प्ले करते हैं। साउंड बार को कनेक्ट करने के लिए मुझे सेटिंग्स में जाना पड़ेगा। सेटिंग्स के अंदर ब्लूटूथ में चलते हैं। ऐड एक्सेसरी, फर्स्ट टाइम आपको पता है जब भी पेयरिंग होती है तो थोड़ा सा टाइम लगता है, तो वेट करते हैं पेयरिंग होने का। मी का साउंड पर उसने सर्च कर लिया है, पेयर कर रहा हूं इसको। पेयर्ड, हमारा साउंड बार सक्सेसफुली पेयर्ड अप हो गया है। साउंड बार से वॉल्यूम जो है वो मैंने फुल पे कर दी है। तो अब मैं इसको टीवी के रिमोट से ही वॉल्यूम उसका अप एंड डाउन करूंगा। तो स्टार्टिंग से ये वाला वीडियो क्लिप दोबारा से प्ले करूंगा। अब साउंड बार की हमने साउंड चेक करनी है कि कैसी क्वालिटी है और कितना डिफरेंस हमें महसूस हुआ है। मुझे पर्सनली इसकी साउंड जो है वो बहुत अच्छी लगी है। बहुत क्रिस्टल क्लियर आवाज़ थी इसकी और मैं रिकमेंड करूँगा कि आप लोग भी इसको ट्राई कीजिएगा। यार अगर पुराने दौर की बात की जाए आज से 10-15 साल पहले की, तो जो हमारे घर में कन्वेंशनल टीवी होते थे उनके साथ फ्रंट फेसिंग के ऊपर स्पीकर्स भी साथ लगे होते थे और वो काफ़ी बड़े होते थे और उनकी जो ऑडियो थी वो काफ़ी ज़्यादा होती थी। तो आजकल क्योंकि हमारे पास जो LEDs हैं वो बहुत ज़्यादा स्लिम आ रही हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजी जो है वो बूम कर रही है, तो उसके अंदर जो स्पीकर्स होते हैं वो डाउन फेस होते हैं और छोटे छोटे स्पीकर्स उन्होंने प्रोवाइड किए होते हैं क्योंकि उनके पास इतना एरिया नहीं होता।
तो इसलिए साउंड बार जो है वो अब कंपनीज मैन्युफैक्चर करने लग गई हैं। अब एलईडीज के साथ ये साउंड बार लगाएंगे और आपकी ऑडियो क्वालिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा इनहेंस हो जाएगी। कलर की बात की जाए तो Xiaomi को हमें इसमें कलर चॉइसेस देनी चाहिए थी, अभी सिर्फ ये वाइट कलर के अंदर आता है। और इसके साथ अगर सब वूफर होता तो मैं कहता हूँ मज़ा आ जाना था। प्राइस की अगर बात करें तो ऑनलाइन Xiaomi के स्टोर के ऊपर ये 17,000 के अंदर अवेलेबल है। तो अगर आपने भी परचेज करना है तो आप ऑनलाइन Xiaomi के स्टोर से इसको परचेज कर सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो यार अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगती है और इसी तरह के मेरे नए नए प्रोडक्ट्स आप लोगों को अच्छे लग रहे हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और लाइक भी लाजमी कीजिएगा। इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है और मैं और मज़ीद मेहनत करूँगा और इस तरह के प्रोडक्ट्स जो हैं वो आपके लिए लेके आऊँगा। तो यार इसी तरह अपना प्यार जो है वो बरसाते रहें। तो मिलते रहेंगे नई वीडियोस में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।